हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू मानो व्लॉग्स। आज आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ अपना सरप्राइज़ गिफ्ट, जो कि मेरी फैमिली की तरफ से मुझे ज़बरदस्त सा एक गिफ्ट मिला है। तो सोचा आपके साथ भी इसकी अनबॉक्सिंग शेयर करूँ। चले मेरे साथ ही रहे, मैं स्टेप बाय स्टेप आपको ये अपनी ज़बरदस्त सी कॉफ़ी मशीन दिखाती हूँ कि इसकी क्या क्या एसेसरीज़ हैं, कैसे ये वर्क करती हैं। तो प्लीज़ फ्रेंड, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, और जो मेरे चैनल पर न्यू हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें। ये बहुत ही ज़बरदस्त सी कॉफ़ी मशीन है। मुझे इतना ज़बरदस्त अपनी फैमिली की तरफ से सरप्राइज़ गिफ्ट मिला है कि मैं तो बहुत ही खुश हो गई, क्योंकि आप सबको जैसे पता है मुझे कॉफ़ी बहुत ही पसंद है। तो बस ये एक ज़बरदस्ती मेरे किचन में एक एडिशन हुआ है, तो मैंने इसकी अनबॉक्सिंग आपके साथ शेयर करने का सोचा। तो ये बहुत ही कम स्पेस ले रही है, तो इतना खूबसूरत लग रहा है ना इसको किचन में सारा सेटअप। तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप देखें सारा दिखाती हूँ, तो आप इसको एंजॉय करें और फिर मुझे भी बताएं कमेंट बॉक्स में कि आपको ये सारा मेरी वीडियो कैसी लगी और ये आपको मेरी कॉफ़ी मशीन कैसी लगी है। तो देखें स्टेप बाय स्टेप मैं आपको सारा शेयर कर रही हूँ। प्लीज़ कमेंट करें, लाइक करें।
फ्रेंड्स, इस ज़बरदस्त कॉफ़ी मशीन के साथ साथ मैंने फिर ये देखें कॉफ़ी के बिल्कुल ज़बरदस्त से कॉफ़ी के कप्स का सेट भी ऑर्डर कर दिया, जो कि बहुत ही ज़बरदस्त है। और एक आपका एक कॉफ़ी का स्टैंडर्ड साइज़ है, जो कि आप खूब इंजॉय कर सकते हैं। बिल्कुल लेटेस्ट डिज़ाइन में मुझे अच्छा लगा, तो मैंने ऑर्डर किया। आप प्लीज़ इसके बारे में भी मुझे कमेंट में बताएं कि आपको ये मेरे कॉफ़ी कप्स कैसे लगे। थैंक यू। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना मत भूलना। ये सारे कॉफ़ी के ज़बरदस्त से सारे शॉट्स हैं। जो कॉफ़ी के पॉड, इसमें मुझे सबसे जो फेवरेट मेरा मुझे अच्छा लगा है ना, वो स्टारबक की कॉफ़ी है। वो बहुत ही टेस्टी है फ्रेंड। बाकी सब भी बहुत ज़बरदस्त हैं, लेकिन जो उसका टेस्ट है ना, वो कमाल है। चलें फ्रेंड, मैं आपके साथ शेयर करती हूँ कि मेरी ये ज़बरदस्त सी कॉफ़ी मशीन कैसे वर्क करती है और इसका यूज़ क्या है। देखें, स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताती हूँ। सबसे पहले इसके बैक में हम वाटर ऐड करेंगे, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखा रही हूँ। तो देखें कैसी ज़बरदस्त सी कॉफ़ी मशीन है। आप बताएं कि आपको ये कैसी लगी। देखें कितनी ज़बरदस्त सी, कम स्पेस में इतनी ज़बरदस्त सी कॉफ़ी मशीन है। अब मैं हॉट कॉफ़ी बनाने लगी हूँ, तो इसके बाद मैं आपको कोल्ड कॉफ़ी भी बना के दिखाऊंगी स्टेप बाय स्टेप। तो आप ज़रूर हर चीज़ स्टेप बाय स्टेप वॉच करते रहें। जब फ्रेंड सारे कामों से थक के आप रिलैक्स होके अपनी कॉफ़ी बनाएं और रेस्ट करें, तो आपकी सारी थकावट उतर जाती है। जो जितना मर्ज़ी भी काम कर लें, कॉफ़ी का एक ज़बरदस्त सा स्टैंडर्ड कप लें, साथ कोई स्नैक ले लें या कोई स्वीट कोई ज़बरदस्त सी, तो जो अपनी कॉफ़ी इंजॉय करें। और अपने टाइम तो डेली मस्ट निकालना चाहिए। तो ये देखिए कॉफ़ी, ये हमारा मिल्क मेकर है। यहाँ पे फ्रॉथ मैं रेडी कर रही थी कॉफ़ी के लिए। तो ये भी बहुत ज़बरदस्त सा मिल्क जग है। एक इसको लाइक वार्मर, मिल्क वार्मर भी कह सकते हैं। तो ये भी बहुत ही ज़बरदस्त है। इसमें आप कोल्ड मिल्क भी कर लें जैसे मर्ज़ी ना। तो ये देखें, इसमें इतनी अच्छी फ्रॉथ बनाता है ना कि कॉफ़ी पीने का मज़ा आ जाता है, कैपुचिनो वगैरह। तो ये देखें कैसे ज़बरदस्त सी है। तो सम टाइम मैं इसमें कोको पाउडर भी ऐड करती हूँ, लाइक तो ऑन टॉप, लेकिन कभी कभी मस्त डेली नहीं, क्योंकि साथ कोई ना कोई स्वीट या स्नैक होता है, तो फिर इतना ज़रूरी नहीं होता। कॉफ़ी में मैं थोड़ा सा हनी भी ऐड कर लेती हूँ, तो वो टेस्ट बहुत ज़बरदस्त सा हो जाता है। ये देखिए कितना मस्त ज़बरदस्त सा माशाल्लाह कलर आया है ना कॉफ़ी का। पहले फ्रेंड मैंने आपको हॉट कॉफ़ी बना के दिखाई। अब देखिए वेदर सम टाइम हॉट भी हो जाता है, समर कभी कभी आ जाता है यहाँ पर। तो मैं अब आपको कोल्ड कॉफ़ी भी बना कर दिखा रही हूँ कि कैसे वो भी आप बना के तो पी सकते हैं घर में ही, क्योंकि सम टाइम आप बिज़ी रूटीन में कभी नहीं जा सकते। तो बिल्कुल स्टारबक वाला टेस्ट आप घर में ही वेल करें। तो ये देखें कैसे मैं बना रही हूँ।